आज जिरे तस्करा है पाकिस्तान के एक ऐसे शहर के खूबसूरत लम्हात, जहां मशहूर हैं हर तरफ फैले फलों के बागात। बोलान पास के कुर्ब में वाके है जो शहर, जनूबी एशिया में आने जाने की जो है वाहिद राहगुजर। जो शहर चारों इतराफ से है पहाड़ों में घिरा, वो है बलूचिस्तान के सर का ताज क्वेटा। पाकिस्तान में रकबे के एतबार से 10वां है, जबकि आबादी में इसका नंबर 9वां है। इसे घेरे हुए पहाड़ी सिलसिले 4 हैं, जिनमें जरगून, तख्तू, चिल्तन और मुर्दार है। यहां वादियों का बसेरा है मीलों मील, दिलों को मोह लेती है यहां की हन्ना झील। पहाड़ों के दरमियां फैला है इसका फिरोजी हुस्न, जहां मनाया जाता है कश्तियों पर सियाहत का जश्न। यहां के बुलंदो बाला पर्वतों का हुस्न है एकदम सच्चा। यहां का तो रेलवे स्टेशन भी है सता समंदर से 1676 मीटर ऊंचा। यहां रेलवे लाइन 1890 में बरतानवी दौर में बिछाई, जो क्वेटा को मुल्क के बाकी हिस्सों के करीब ले आई। यहां कुदरत के कैसे कैसे एहसानात हैं, ओडक में देखें तो सेब और आड़ू के बागात हैं। कोहे चिल्तन के दामन में है हजार गंजी चिल्तन नेशनल पार्क की खूबसूरती का अपना ढंग। जिसमें छलकते हैं बलोच, पश्तून और पुराने कबाइल के सकाफती रंग। यहां का लियाकत बाजार, सूरजगंज बाजार, जनाह रोड और कंधारी बाजार, इन्हीं से जुड़ा है क्वेटा के मकीनों का रोजगार। इन बाजारों में फरोख्त होती रंगीन दस्तकारी है, जिनमें बलोची शीशे का काम, अफगानी कालीन और कढ़ाई वाली जैकेट तो बहुत ही प्यारी है। यहां के पश्तून और बलोच कालीनों का ये है मयार कि तुर्की और ईरान के कालीनों से भी हैं ज्यादा पायदार। यहां के खाने तो ले आते हैं मुंह में आप, नमकीन रोश हो, बलोची सज्जी हो या फिर हो खट्टी कबाब। बुकटी क्रिकेट ग्राउंड और अयूब नेशनल स्टेडियम, यहां खेलों से वाबस्ता दो बड़े मैदान हैं, जो फुटबॉल और क्रिकेट के शायकीन की जान है। दुनिया भर में पहुंचती है क्वेटा की सौगात, तभी तो मकबूल हैं यहां के खुश्क मेवाजात। यहां तीतर, ब्लू रॉक कबूतर, गोल्डन ईगल और चिड़ियों जैसे परिंद हैं। और तो और, यहीं पाए जाते दाढ़ी वाले गिद्ध हैं। रब के कलाम की अजब ढंग में सजाई शान का नूर है यहां। कुरान के पारों से सजी एक मशहूर पहाड़ी जबले नूर है यहां।
इश्क़े रब्बे ताला में यहाँ कई शाहकार बनाए गए हैं, कलामे रब के औराक को महफूज करने के लिए यहाँ कई गार बनाए गए हैं। यकीन कीजिए, जिसने इस सरजमी पर जिंदगी का एक भी पल काटा, वो कभी भूल ना पाया कोयटा।